हेलो एंड वेलकम है दोस्तों, आप सब लोगों का टेक एमएम पर एक बार फिर से। तो फाइनली दोस्तों यहां पर मैंने एप्पल से शिफ्ट कर लिया है एंड्रॉइड के अंदर। तो यहां पे आप बहुत ही बढ़िया सैमसंग का थैला मेरे पास देख सकते हो। तो दोस्तों एप्पल चलाते चलाते मैं बहुत ज्यादा बोर हो गया था और यहां पर दोस्तों जब फाइनली मैंने फोन का डिजाइन देखा, हालांकि मुझे बहुत टाइम से पसंद था पर इसके प्राइसेस ही गिर नहीं रहे थे, इतना ज्यादा महंगा था। तो खूबसूरती के चक्कर में हम ठगे गए हैं, मतलब एप्पल को छोड़कर आगे एक बहुत ही खूबसूरत फोन के पीछे। तो क्या है इसके अंदर खास और क्यों ये इतने बेस्ट डील के अंदर अवेलेबल है, क्या आपको इसे लेना चाहिए, पहले दिखा तो दूं कि फोन कौन सा है। दोस्तों चलिए दिखाता हूं कि कौन से फोन को मैंने बाय किया। अरे बाप रे, ये फोन तो बहुत ही ज्यादा छोटा है। तो आप समझ गए होंगे ये है सैमसंग का Z Flip। तो यहां पे दोस्तों मैंने फाइनली एक फ्लिप फोन को बाय कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना ज्यादा कमाल का लग रहा है ये, कि फाइनली मैंने डिसीजन किया कि हम शिफ्ट होंगे एप्पल से सीधा के सीधा सैमसंग के ऊपर। तो दोस्तों फोन तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया। ओ माय गॉड, मैं पहले ये थैला नीचे रख देता हूं। तो आपको इसे कंसीडर करना चाहिए या फिर नहीं कंसीडर करना चाहिए। दोस्तों यहां पे बेसिकली तीन फोन आते हैं सैमसंग की तरफ से जो कि फोल्डिंग कैटेगरी में गिने जाते हैं। एक तो है सैमसंग का फोल्ड और इसके बाद आया सैमसंग का फोल्ड 2 और साथ में ही आया दोस्तों सैमसंग का Z Flip। इस फोन की अगर प्राइसिंग की बात करें तो काफी महंगा इसे रिलीज किया गया था, तकरीबन 1400-1399 डॉलर के आसपास ये फोन था। तो आप समझ सकते हैं कि 1 लाख रुपए से ऊपर का ये फोन आता था और फाइनली इस पे जो प्राइसिंग है वो काफी ज्यादा गिर गई है। यानी ये फोन आपको मार्केट में ब्रांड न्यू मिल जाएगा 70,000 या फिर उससे भी नीचे आप इस फोन को देख सकते हैं, मिल सकता है आपको। तो खैर आपको क्या इस फोन को बाय करना चाहिए, यानी कि मतलब यार बहुत ही ज्यादा प्रीमियम लग रहा है, बहुत ही ज्यादा कूल लग रहा है और अब काफी ज्यादा सस्ता भी हो चुका है। जब आप कंसीडर कर रहे हैं 65 to 70,000 की रेंज में और आपको मिलता है ऐसा फोन, तो क्या है इसके अंदर खास। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, पहले मैं आपको छोटी सी अनबॉक्सिंग दिखा देता हूं और फिर बताता हूं क्या है इस फोन के अंदर खास। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपने फोन की अनबॉक्सिंग। वैसे मैं ऑलरेडी अनबॉक्स कर चुका हूं, तो फिर भी दिखा देता हूं कि कैसा बॉक्स वगैरह है। तो यहां पे कुछ इस तरीके का बॉक्स इसका मिलता है, यहां पर Z लिखा हुआ, यानी कि ये Z Flip है। इस तरीके से जो है बॉक्स इसका खुलता है, Z Flip। और यहां पर इस फोन को फाइनली हम खोलने वाले हैं, सैमसंग गैलेक्सी Z Flip। तो कुछ इस तरीके से खुल जाता है, क्योंकि फोन दोस्तों मैं निकाल चुका हूं तो यहां पे कुछ नहीं है। मैं आपको बता दूं कि फोन के ऊपर ये इंस्ट्रक्शंस आते हैं कि आपको ये जो फोन है ये बिल्कुल भी वाटरप्रूफ नहीं है, डस्ट प्रूफ नहीं है, आपको उसका बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। ऊपर कोई भी स्क्रीन गार्ड नहीं लगाना, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन है। यहाँ पे नाखून भी तेज इस्तेमाल नहीं करने हैं, यानी कि इतनी ज्यादा प्रिकॉशंस है, पर किसे परवाह है, कुछ खराब होगा तो हो जाएगा, केयर रखनी पड़ती है। साथ में दोस्तों यहाँ पे मिलता है आपको बहुत सारा पेपर वर्क और साथ में वैसे एक केस भी मिलता है, तो आप उसे भी लगा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमें मिल जाती है C टाइप वाली 1 kg की हैंड फ्री, जिसकी क्वालिटी बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। C टाइप है ये दोस्तों। इसके अलावा मिल जाता है ये OTG अडेप्टर जो हमें फोन के साथ ही देखने को मिलता है। साथ में मिल जाते हैं कुछ ये एक्स्ट्रा बर्ड्स, तो आप इनका भी यूज कर सकते हैं। और साथ में दोस्तों मिल जाता है नॉर्मल C टाइप चार्जर, जिसे मैंने भी फिलहाल वहां पे चार्जिंग पे लगा रखा है और कुछ भी यहाँ पे देखने को नहीं मिलता, बस इतना ही मिलता है इतने पैसों में। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस फोन की स्पेसिफिकेशन की। तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी स्क्रीन की। तो यहाँ पे हमें देखने को मिलती है 6.7 इंचेस की बहुत ही खूबसूरत HDR10+ डायनेमिक एमोलेड डिस्प्ले। बहुत लंबा चौड़ा नाम है, बट डिस्प्ले बहुत ज्यादा कमाल की है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं इसके प्रोसेसर की। तो स्नैपड्रैगन का 855+ ऑक्टा कोर प्रोसेसर इसमें लगा हुआ है। अगर जीपीयू की बात करते हैं तो एड्रीनो 640 का सपोर्ट इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं इसकी बैटरी की। तो यहाँ पे 3300 mAh की बैटरी इसके अंदर हमें देखने को मिलती है। अगर यहाँ पे बात करते हैं हम इसके कैमरा की, तो यहाँ पे 12 मेगापिक्सल के 2 कैमरे जो आपको बैक साइड मिलते हैं। इसके अलावा 10 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। 8 GB की रैम यहाँ देखने को मिलती है और 256 GB की स्टोरेज मिलती है, जिसको आप बढ़ा नहीं सकते हैं। कलर काफी सारे आते हैं, तो उनमें से आप चूज कर सकते हैं। मुझे गोल्डन और पर्पल काफी पसंद था, पर क्या करें, मेरे नसीब में था ब्लैक, तो मुझे मिला ब्लैक। यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से स्क्रीन के ऊपर ये फ्लोट हो रहा है यार। मतलब ये जो चीज है ना, वो आपको नॉर्मली हर फोन में देखने को नहीं मिलती। तो यहाँ पे स्क्रीन की क्वालिटी काफी अच्छी है, कोई भी वीडियो आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया लगती है। इसका जो एस्पेक्ट रेशियो है वो थोड़ा डिफरेंट हो जाता है, क्योंकि बिल्कुल स्क्रीन लंबी हो जाती है, तो उस वजह से। अगर फोन के वेट की बात करते हैं तो यहाँ पे 183 ग्राम का वेट है। पूरा ग्लास का फोन है, मेटल और ग्लास की बिल्ट है, उस वजह से फोन थोड़ा सा यहाँ पर भारी नजर आता है, पर ऑल ओवर जो क्वालिटी है वो काफी अच्छा, काफी ज्यादा प्रीमियम लुक जो है ये फोन यहाँ पर देता है। दोस्तों स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको इस फोन की बता दी, पर इसके अंदर जो सबसे खास है वो है इसका डिजाइन। यानी कि ये जो हिंज डिजाइन है ना, इसको बिल्कुल ही यूनिक लुक देता है और सारे के सारे पैसे जो हैं दोस्तों इसी डिजाइन के हैं। दोस्तों सीरियसली दोस्तों, जिस तरह का इसका डिजाइन है ना वो बहुत ही ज्यादा यूनिक है। जैसे मैंने आपको बताया कि इसका हिंज जो है बहुत ही ज्यादा कारगर है। अब होता क्या कि बेसिकली कई बार होता है ना, हम थक जाते हैं फोन पे ऐसे बात करते हुए, तो आप इसको इस तरीके से इसका डिजाइन जो है चेंज कर सकते हो और ये बहुत ही ज्यादा अल्टीमेट लगता है। और दूसरा, अगर आप वीडियो कॉल कर रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट इसको हाफ कर देना है और आपकी कोई भी कॉल है वो हाफ स्क्रीन पर आ जाएगी और आप इजीली इसे टेबल पर रखकर यहाँ पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं, या फिर कॉल तो नॉर्मली ऐसे कर ही सकते हैं, जैसा भी आप करना चाहें। तो ये भी बड़ी ज्यादा यूनिक बात है इस फोन
फोन की। दोस्तों वैसे तो इस फोन की स्क्रीन बहुत ही ज्यादा अच्छी है और सीरियसली बहुत ही ज्यादा मुझे पसंद आती है। जब भी आप इस फोन को खोलोगे ना, हर कोई आपसे पूछेगा यार ये फोन कौन सा है, मतलब इतना ज्यादा अल्टीमेट ये फोन लगता है। अब दोस्तों यहाँ पे इसका जो हिंज मैकेनिज्म है वो है तो काफी ज्यादा अच्छा। आप इसको बंद करते हो तो पूरी तरीके से फोल्ड हो जाता है और यहाँ पे स्पेस भी बिल्कुल ना के बराबर बचता है। पर फिर भी अगर मान लीजिए कि आप इसे यूज कर रहे हैं और आप जेब में कुछ ऐसी चीज डालते हैं, कुछ पार्टिकल्स ऐसे रह जाते हैं जो कि इसकी स्क्रीन के अंदर आ जाते हैं और जब आप उसे फोन को बंद कर देते हैं तो वो आपकी स्क्रीन को नुकसान पहुंचा सकते हैं। दूसरा, अगर आपके नाखून बहुत ज्यादा बड़े हैं और आप इसके ऊपर चलाते हैं तो इसके ऊपर डेफिनेटली स्क्रैच पड़ सकते हैं, क्योंकि आप कोई भी स्क्रीन गार्ड इसके ऊपर नहीं लगा सकते हैं और कंपनी इस चीज की वारंटी नहीं देती है। फोन बिल्कुल भी वाटरप्रूफ नहीं है, बिल्कुल भी डस्ट प्रूफ नहीं है, बहुत ही ज्यादा डेलिकेट है, तो बहुत ज्यादा संभाल के आपको चलाना है। बट ऑल ओवर लगता काफी अच्छा। ये पूरा का पूरा जो मेटल का पार्ट देख रहे हैं आप, इसकी पूरी स्क्रीन को कवरिंग देता है और स्क्रीन इसके नीचे है। ऑल ओवर आपको लग रहा होगा कि बेजल थोड़े बड़े लग रहे हैं, पर सीरियसली जब आप फोन को हाथ में पकड़ोगे तो बहुत ही ज्यादा अल्टीमेट लुक देता है। अब दोस्तों यहाँ पर सुरक्षा भी बहुत ज्यादा जरूरी होती है, तो इस फोन के अंदर आपको फेस आईडी तो देखने को मिल ही जाती है, साथ में फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिलता है जो कि आपका राइट साइड में दिया गया है, आपके पावर बटन के ऊपर ही देखने को मिल जाता है। तो बहुत ज्यादा इजी और काफी तेजी से ये ओपन भी हो जाता है। OMG, एक चीज तो मैं यहां पे आपको बताना भूल ही गया दोस्तों, ये पूरा का पूरा जो फोन है वो ग्लास का है। तो यहां पे सीरियसली फिंगरप्रिंट मैग्नेट है, इतने फिंगरप्रिंट लगते हैं आप देख सकते हो उसके ऊपर। और यहां पर अगर ये फोन गिर जाता है, क्योंकि वेट काफी ज्यादा है, तो यहां पे इसकी बैंड बजने वाली है। उसकी जो स्क्रीन है वो 48,000 की है, तो आप नहीं चाहोगे कि आपको वो बदलवानी पड़े। तो यहाँ पे इसका अच्छा सा केस ले लेना, नहीं तो बार बार फोन को साफ करते रहना, ठीक है। तो ये चीज बहुत ज्यादा आपको ध्यान में रखनी है। अब दोस्तों जब सैमसंग ने इस फोन को लॉन्च किया तो यहाँ पे ये बताया गया था कि ये जो स्क्रीन है वो ग्लास से बनी है, पर रियल में ऐसा नहीं है। इसकी जो स्क्रीन है वो एक मिश्रण है ग्लास और प्लास्टिक का। जो ग्लास है उसकी क्वांटिटी बहुत ही कम है, प्लास्टिक बहुत ज्यादा है। स्क्रैचेस पड़ने के चांसेस है वो बहुत ही ज्यादा बढ़ जाते हैं। दूसरा दोस्तों, जब भी आप इस फोन को फोल्ड करते हैं तो यहां पे एक लेयरिंग आपको दिखाई देती है प्लास्टिक की। जब ये फोन फोल्ड होता है तो ये चीज भी यहां पे फोल्ड हो जाती है। तो जब भी आप कोई चीज यूज कर रहे होंगे तो ये चीज आपको नोटिस होती ही होती है। कोई इतनी बड़ी बिग डील नहीं है, पर फिर भी है कि नोटिस होती है। पर मैं सही बताऊं कि एक प्लस पॉइंट भी है कि अच्छी बहुत लगती है। अब कईयों को बुरा लगता है, पर मेरे को सही लग रहा है, मतलब ऐसा लगता है। मैं आपको दिखा देता हूं कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूं। तो यहां पे बीच में जो लाइनिंग है ये आप देख रहे हैं, इस लाइनिंग की मैं यहां पे बात कर रहा हूं। पर सीरियसली दोस्तों इतना ज्यादा नहीं है, थोड़ा बहुत है, बट काम चल जाता है। अब दोस्तों जैसे ही आप इस हिंज को बंद करते हैं तो यहां पे सैमसंग आपको लिखा हुआ दिखता है, जो कि रैम्बो स्टाइल देता है। तो बहुत ही ज्यादा कूल और एक प्रीमियम फील जो है आपको यहां पर आती है और सीरियसली ये बहुत ही ज्यादा कूल लगता है। और आप में से काफी लोगों का क्वेश्चन होगा कि क्या आप इसके ऊपर केस लगा सकते हो, कवर लगा सकते हो? बिल्कुल आप लगा सकते हो। इस तरह के बहुत सारे कवर्स मार्केट में अवेलेबल हैं। अब दोस्तों अगर फोल्ड फोनों की हम बात करते हैं तो जैसे फोल्ड 1 था या फिर फोल्ड 2 था, तो उसके अंदर आपको बाहर एक डिस्प्ले मिलती थी जिसके ऊपर आप ऊपर से ही सारी चीजों को कंट्रोल कर सकते थे। पर यहां पर सैमसंग के Z Flip में वो चीज आपको देखने को नहीं मिलती है, क्योंकि यहां पे एक बहुत ही छोटी डिस्प्ले का इस्तेमाल किया गया है। अब दोस्तों बात करते हैं फोन की आउटर डिस्प्ले की, तो यहां पे बहुत छोटी सी डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है जिसमें आपको डेट एंड टाइम पता चल जाता है, बैटरी परसेंटेज पता चल जाती है। इसके अलावा जो नोटिफिकेशंस वगैरह हैं वो भी आप यहां पर पता कर सकते हो और आपका म्यूजिक यहां पे जो चल रहा है उसको आप यहां पर कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा यहां पर कुछ नहीं हो सकता। हालांकि कॉल आपको पता चलेगी कि किसकी कॉल आ रही है, तो उसको भी आप यहां पर देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये डिस्प्ले थोड़ी सी और बड़ी होती तो वो बहुत ही ज्यादा एफिशिएंट हो जाता कि हम सारी चीजें थोड़ा बहुत यहां से कर सकते, थोड़ा बहुत जवाब दे सकते, तो वो चीज बहुत ज्यादा कन्वीनियंट हो जाती। अगर यहां पे इसका नेक्स्ट वेरिएंट आता तो मैं डेफिनेटली कहूंगा कि सैमसंग को ये चीज जो है यहां पर जरूर से लानी चाहिए। अब दोस्तों अगर मैं बात करता हूं इसके कैमरा की, तो इसके कैमरा मतलब मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत ज्यादा अच्छा है, पर ठीक है यार, मतलब अच्छे से फोटो वोटो ले लेता है, बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क करता है। बस इतना ही मैं इसके कैमरे के बारे में कहना चाहूंगा। फ्रंट का काफी ज्यादा सही है और बैक का भी मतलब ओके ओके है, बढ़िया है, मतलब इतना ज्यादा बहुत ज्यादा एडवांस नहीं है, पर खैर काम कर जाता है। तो यहाँ पे इस फोन की एक और बात मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई, वो है इसका कॉम्पैक्ट डिजाइन। ये इजीली पॉकेट के अंदर आ जाता है आसानी से फोल्ड करके और बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होगा कि कोई फोन आपने अपनी जेब में कैरी कर रखा है। तो ये चीज जो है इस फोन की काफी बढ़िया है। OMG, मैं फोन के अंदर इतना ज्यादा बिजी हो गया था कि मैं बताना ही भूल गया कि क्या ये फोन लेना वर्थ है कि नहीं। तो अगर आप में से कोई भी इस टाइम पर सैमसंग गैलेक्सी Z Flip लेने की सोच है तो क्या उन्हें कंसीडर करना चाहिए। तो अगर दोस्तों आपको अपने 70,000 रुपए खर्च करके ये फोन लेना है तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए या फिर किन लोगों के लिए फोन है। दोस्तों ये फोन पहली बात बहुत ही ज्यादा डेलिकेट है, मतलब बहुत ही ज्यादा सावधानी पूर्वक आपको इसे रखना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते ये फोन खुला हुआ है और आप इस पर लेट गए, गद्दे पे फेंक दिया, कुछ भी कर दिया, कुछ ऊपर से फेंक दिया, नहीं कर सकते हो। स्क्रीन बोल जाएगी, कंपनी गारंटी नहीं लेगी। तो बहुत डेलिकेट फोन है, लापरवाह हो फोन के मामले में, सीरियसली फोन का ध्यान नहीं रखते हो तो ये फोन बिल्कुल मत लेना। दूसरा, पूरा पूरा ग्लास का बना है, कवरिंग लेना बहुत ज्यादा जरूरी है, नहीं तो स्क्रैचेस पड़ जाते हैं, जैसे कि मेरे साथ यहां पर अभी हो भी चुका है। तो इस चीजों का आपको ध्यान में रखना है। और यहां पे दोस्तों क्योंकि ये फोन वाटरप्रूफ नहीं है, आज के टाइम में अगर आप बारिश में जाते हैं या पानी में भीग जाते हैं फोन डेफिनेटली खराब होने वाला है। डस्ट प्रूफ नहीं है, ज्यादा चली जाती है खराब होने वाला है। काफी लोगों को इस तरह के इश्यूज आते हैं। तो बहुत संभाल के अगर आप चला सकते हो फोन को, बहुत प्यार से अगर फोन को चला सकते हो, सीरियसली
बहुत ही ज्यादा अच्छा फोन है, बहुत ही कन्वीनियंट फील कराएगा और बिल्कुल डिफरेंट फील कराएगा। हर मतलब दूसरे से तीसरा पर्सन आपसे पूछेगा जरूर कि ये फोन आखिर है कौन सा यार, इतना अमेजिंग है। सीरियसली मैं इसको एक वर्ड में डिस्क्राइब करूं तो ए पीस ऑफ आर्ट आप इसको बोल सकते हैं। एक पीस ऑफ आर्ट है, बिल्कुल डिफरेंट चीज है। तो आज का दोस्तों हमारा जो रिव्यू था बहुत कॉमन और वैसी बातें मैंने बताई सीरियसली आपको जानना जरूरी थी। स्पेसिफिकेशन तो खैर इसके अंदर अच्छी है ही है, आपको किसी भी तरह से लैगी फील नहीं कराएगा, बट ऑल ओवर दिस फोन इज ऑल अबाउट डिजाइन एंड इट्स स्क्रीन। बस इतना मैं यहां पे कह सकता हूं, ए पीस ऑफ आर्ट। आपको फीलिंग बहुत अच्छी आएगी इस फोन के साथ जब तक ये ठीक ठाक चलता रहेगा। तो खैर दोस्तों ये था हमारा रिव्यू। अगर इस तरह के रिव्यू आपको फोनों के और देखने हैं, बिल्कुल जेन्युइन रिव्यू, तो मुझे कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, इस तरह की और वीडियोस के लिए शेयर करें। और दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल हो तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलें। इस फोन को बाय करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों फिर जल्दी मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, और तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।